you guys do such deep analytical studies of our careers that we also never thought those things that you guys write. So tum batao. No, but as an actor, I to never thought ki mera career khatam ho jayega. मैं बहुत बेशरम और बहुत थिक स्किन था. आई वॉज लाइक मैं कर सकता हूँ, नहीं तो मैं नहीं होता ना. अगर मैं ये कहता हूँ हमेशा, एंड आई रियली मीन दिस, इन द 20s, व्हेन वी आर इन आवर 20s, वी डोंट हैव पर्सपेक्टिव ऑफ रियलिटी. यू नो, वी लुक एट एवरीथिंग इन अ वेरी आइडियलिस्टिक मैनर, एंड वी हैव अ लॉट ऑफ एड्रेनलिन एंड लॉट ऑफ पैशन एंड लॉट ऑफ ड्राइव इनसाइड अस, यू नो. सो वी कीप पुशिंग हार्ड फॉर थिंग्स दैट अ लॉट ऑफ टाइम्स आर वेरी लाइक दे प्रोबेबली वोंट हैपन, यू नो, बट यू कीप पुशिंग. एंड आई थिंक दैट्स हाउ माई लाइफ वॉज. आई मीन, I have done everything thinking मैं कर लूँगा when everybody else you know looks at you and says ये कैसे होगा, you know. So I have always lived my life like that, कि अगर कोई ना बोलता है तो मुझे करना ही पड़ेगा. तो ये मुझे जब ज़्यादा लोग बोलते थे ना ये वो, तुम्हें लगता था अच्छा रुको रुको टाइम आएगा. ब्रेव हार्ट के अंदर एक सीन है पता है, जब वो स्कॉटिश आर्मी वेट कर रही है और सामने से इंग्लैंड की आर्मी आ रही है और वहाँ पे वो मेल गिब्सन वेट कर रहा है एंड ही इज जस्ट सेइंग hold, you know. So in life you have to go through those moments, you have to hold, you know, let the world put you down, use it, it's fuel. And I really feel sometimes ease and success is more harmful for you than failure, because failure puts a lot of fuel in your system to work really hard, I think. Sir, honestly, this week is so cruel, like the release week is so crucial, because Josie is coming, KGF is coming, and I think we all are spoiled for choices. You know, it's a human drama. You'll see this lovely journey of Arjun Talwar. At the same time, you'll see KGF Chapter 2, which we all have been excited and waiting. So I think I'm the kind of person who watched Spider-Man and 83 on the same day, like back-to-back shows. So guys, I mean, I'm very excited for the film to come out, first of all, because it's my best, like, according to me, I feel like I'm really proud of this film. And second of all, it's coming out in theaters. Bollywood is coming, you know, we need to stand together. We need to celebrate each and every film. This story deserves to reach out to the wider audience, and I'm just happy for it to be coming out in theaters. So, yeah. See, I'll go a little back before I come to answer your question, because my point of view towards these things is a little different. You know, jab after Kabir Singh, you know, everybody said, ab tumhe na 150 crore ki film karni chahiye, kyunki paisa log laga denge tumhare upar. And I was like, lekin wo laga to denge, lekin picture kya hogi? You know, so I think ek scaled film banana aur ek achhi film banana hamesha same cheez nahi hota. Mujhe ye lagta hai achhi filmein chalti. तो KGF 2 अच्छी फिल्म होगी, ज़रूर चलेगी. जर्सी अच्छी फिल्म होगी, ज़रूर चलेगी. फिल्म अच्छी होनी चाहिए. और दूसरा यार, मैंने जो सिनेमा देखा है, जो मैं बड़ा हुआ हूँ, बिकॉज मेरे लिए पॉसिबल था ना बड़ी फिल्म करना, अभी भी पॉसिबल है. क्यों नहीं कर रहा मैं, ये क्यों कर रहा हूँ? तो मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, इसलिए मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ. आई एम चेजिंग द हार्ट ऑफ अ फिल्म, आई एम नॉट चेजिंग द साइज ऑफ अ फिल्म, बिकॉज टू मी द हार्ट ऑफ द फिल्म इज द साइज ऑफ द फिल्म. The size of the film is just a platform for a film, you know. And of course, it's nice to see it on the big screen. So I don't come from that kind of thinking that बहुत सारा पैसा खर्च करो तो बहुत सारी audience आएगी. I think Hindustan एक ऐसी country है, वो very smart. कि यार अगर कम में अच्छा काम होता है तो मैं ज़्यादा क्यों दूँ, you know. तो मैं तो बचपन से ऐसे ही बड़ा हुआ हूँ, मेरी यही thinking है. और मैं तो हमेशा डरता हूँ actually बहुत high budget फिल्में करने से, because मुझे ऐसा लगता है कि उसमें हर चीज़ आपके हाथ से निकल जाती है. बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, यू नो. आई थिंक लोग फिल्म बनाते हैं, यू नो. तो मेरी रिलेशनशिप इन चार लोगों के साथ है, जो तीन लोग इंक्लूडिंग मी चार जो अभी स्टेज पर बैठे हुए हैं, और अगर हम साथ में मिलके एक फिल्म की कहानी को समझ के, उसकी इमोशनैलिटी को समझ के, और हम किसके लिए फिल्म बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं, समझ के एक बहुत ही टाइट वे में काम करें, तो शायद उसका जो रिजल्ट होता है वो बहुत पोटेंट होता है. ऐसी मेरी थिंकिंग है. हैविंग सेड दैट, मैं हमेशा देखा है छुट्टी के टाइम जो भी दो तीन पिक्चरें आती हैं, और यही चार सवाल होते हैं, वो आएंगे तो आपका क्या होगा, और आप आएंगे तो उनका क्या होगा. लेकिन सब फिल्में छुट्टी पे जो नॉर्मल उनका कलेक्शन होता है उससे बेहतर करती हैं, क्योंकि छुट्टी पे देखिए क्या होता है, एक ऑडियंस है जो हमारी फिल्म देखना चाहती है, एक ऑडियंस है जो भी दूसरी फिल्म आ रही है वो फिल्म देखना चाहती है, लेकिन एक ऑडियंस है जो फिल्म देखना चाहती है, यू नो, वो छुट्टी के लिए वेट करते हैं कि चलो यार फिल्म देखते हैं. सो व्हाई शुड यू नॉट बी द फिल्म दैट इज इन द थिएटर्स व्हेन एवरीबॉडी वांट्स टू गो वॉच अ मूवी, यू नो. सो यू शुड नॉट गिव योरसेल्फ सो मच इंपॉर्टेंस आल्सो कि सिर्फ मेरी वजह से लोग आएंगे.
बड़े सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से लोग आते हैं, यू नो. सो या सो दैट्स हाउ आई लुक एट इट. आई थिंक फिल्म का दिल बड़ा होना चाहिए. मैं हमेशा उन्हीं फिल्मों को चेज करूंगा जिनका दिल बड़ा है. सब्सक्राइब टू मिडडे इंडिया. गेट डायरेक्ट नोटिफिकेशंस ऑन ऑल आवर वीडियोस बाय क्लिकिंग ऑन द बेल आइकन.